अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल नईम टीच। तो आज हम बनाने जा रहे हैं शेफ़ सेट। तो ये 5 पीस वाला शेफ़ सेट है। तो इसका नाम है फोर्जिंग वाला शेफ़ सेट। तो चलिए देखते हैं ये कैसे बनता है। तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाजमी अंत तक देखा करें ताकि आपको पता चले ये कैसे बनते हैं। चीज़ें जो भी हम बनाते हैं तो आप भी देखा करें और कमेंट में अपना इज़हार ज़रूर बताया करें। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट।
अदब के नाल। बैल चाड़ना ना एक चालू मुक्की गरमी पुछना होना उस्ताद ये सिल्वर ही लगना ये कितना लगना सिल्वर ये सिल्वर ही लगना हूँ पता नहीं इन्होंने की जाना है अल्लाह ही जानता है कितने समय लग गए हैं कण धार करके कितने करने ने अगे जाने तो नहर चलो मैं नहीं आवा लाल तेरे को लिया तो भैन से बड़ी छिड़ करदा प्यार चार दिन लाने नहीं होता चढ़ जाती चल जाता है खुलिया है ना तो उधर जाए
करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट में अपना ज़रूर बताया करें। इसी के साथ नई चीज़ को दीजिए इजाज़त। एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखना, दुआओं में याद रखना। अल्लाह हाफ़िज़।